સુરત નવી સિવિલ હોસ્પિટલમાં આવેલા કોવિડ હોસ્પિટલના તંત્રની બેદરકારીને લઈને વારંવાર હાલ વિરોધ થઈ રહ્યો છે ત્યારે હાલમાં તો કોવિડ હોસ્પિટલના તંત્રની બેદરકારીએ લોકોની આસ્થા સામે રમત રમી હોય તેવા દ્રશ્યો જોવા મળ્યા છે જેમાં કોવિડ હોસ્પિટલમાં સારવાર લઈ રહેલી મુસ્લિમ મહિલાનું મોત નીપટતા તેને હિન્દુ પરિવારને આપી દીધી હતી અને મુસ્લિમ મહિલાને અગ્નિદાહ પણ આપી દેવાતા પરિવારે કોવિડ હોસ્પિટલે પહોંચી ત્યાં તોડફોડ કરી ન્યાયની માંગ કરી છે સુરતમાં કોરોનાની મહામારી વચ્ચે સુરત નવી સિવિલ હોસ્પિટલમાં આવેલા કોવિડ હોસ્પિટલ વારંવાર કોઈને કોઈ કારણે વિવાદમાં આવી રહી છે ત્યારે હાલ તો લોકોની આસ્થા સાથે રમત રમત એવાના દ્રશ્યો સામે આવી રહ્યા છે સુરત નવી સિવિલ હોસ્પિટલમાં ત્યાં આવેલા કોવિડ હોસ્પિટલના દસ દિવસથી મુસ્લિમ મહિલા કોરોનાની સારવાર લઈ રહી હતી અને કાલે જ મહિલા સાથે પરિવારે ફોન પર વાત પણ કરી હતી જો કે રવિવારે સવારે મહિલાના પરિવારજનો હોસ્પિટલ પહોંચતા તેઓને કડવો અનુભવ થવા પામ્યો હતો જેમાં મુસ્લિમ મહિલાનું મોત થતાં તેની બોડી હિન્દુ પરિવારને આપી દીધી હતી અને ત્યારબાદ હિન્દુ પરિવાર દ્વારા પણ જોયા વગર અગ્નિદાહ પણ આપી દેવામાં આવ્યો હોવાનો આક્ષેપ મહિલાના પુત્રે કર્યો હતો તો મૃત મુસ્લિમ મહિલાના પરિવારજનો કોવિડ હોસ્પિટલે પહોંચી ત્યાં તોડફોડ કરી હતી અને ન્યાયની માંગ પણ કરવામાં આવી હતી અનેશભાઈ ક્યાં હુઆ આપકે સાથ મેરી મમ્મી થઈ मेरी मम्मी को हम लोग को यूच आज का दश्वर नहीं रहा है हम मम्मी को लेके आए थे तो मम्मी की तबीयत वबीय सब अच्छी बता रहे थे सब वीडियो कॉल पर कुछ बात हो रही थी पर आज ऐसी घटना हो गई है तो उसका कुछ उठने का इलाज नहीं है आज मेरी मम्मी को हम लोगों को सुबह में बॉडी लेने आए तो डॉक्टर ने बोला अभी बॉडी तो तुमको तो नहीं मिल सकती है डॉक्टर ने भी ये राज हमसे छुपाया है बरोबर ना और डॉक्टर हमें यूँ कह रहा है बोलता है तुम्हारी बॉडी है ना दूसरी जगह चली गई है दूसरी कौम में हिंदू कौम में चली गई है सुशीला बेन की यहाँ सबाना बेन और सुशीला बेन की यहाँ थी तो सबाना बेन की लाश मेरी मम्मी की माँ दे दिया उन्होंने नहीं लोग ने वहाँ जला डाली है ये आपको कब मालूम पड़ा है ऐसा ये मुझे अभी मालूम पड़ा है थोड़ी देर पड़ी है अब भी मालूम पड़ा डॉक्टर का ये सब हिसाब हो रहे हैं तो डॉक्टर ने आपको बोला वहाँ ऐसी तभी डॉक्टर क्या बोल रहे हैं डॉक्टर के साथ भाई लोगों की मीटिंग चालू है भाई या बड़प भाई लोग की मीटिंग सबकी चालू है वहाँ पर हम इंसाफ के लिए लड़ेंगे हमारी माँ हमारी ऊंची चाहिए मम्मी की तबीयत आपकी कल तक कैसी थी बहुत अच्छी थी मम्मी ने कल है ना हमारे साथ एक कलाक तक बात करी फोन पर आरोप आज फिर ऐसा हो गया तो फिर कैसा चलेगा तो आपको कैसे मालूम के आपकी मम्मी का इंतकाल हो गया है हम लोग यहाँ रिपोर्ट लेने आए थे क्योंकि एक ना एक रिपोर्ट काट के दे रहे थे हम जब भी जाए ना तो एक ना एक रिपोर्ट काट के दे रहे थे तो हम लोग फिर सब यहाँ आए मेरे मोटे पप्पा इन लोगों सब तो लोग ने यूँ सोचा चलो हम लोगों एक न्यू हम लोगों जाके ने टॉर्चर करते हैं वहाँ से न्यू रीजन लाए अपने न्यू क्या है तो न्यू लेने गए तो साढ़े छः बजे में यूँ बता रहेगा मौत हो गई है उनकी अभी आपकी क्या मांग है अभी हमारी मांग ये क्या हमारी माँ हमारे साथ होनी चाहिए हम हमारी धर्म से हम उनको दफनाएंगे क्रियाक्राम करेंगे हिंदू कौम में हमारे नहीं चाहिए कि हमने भी हिंदू कौम ने किया है हम अभी भी लाश उनकी है कि सुशीला बिन के हम नहीं ले रहे कि हमारे को हमारी मम्मी की चाहिए ना हम इसके लिए लड़ते रहेंगे और पुलिस के स्टेशन भी जाना पड़ेगा तो जाएंगे हम पर हमारी मम्मी के लिए लड़े गुलाम फरीद अंसारी सैयदपुरा टूकी सैयदपुरा टूकी राजावाड़ी पंपिंग स्टेशन देने वाला हूँ मैं और हमारे जो पड़ोसी थे हमारे पेशेंट वो 10-12 दिन से एडमिट थे यहाँ पर हमने ये सोचा था कि भगवान ने चलो इनको नया जीवन दान दिया है हमारे अल्लाह की मेहरबानी है लेकिन यहाँ पर सब पूरा उल्टा कर दिया हमारे पेशेंट से कल शाम को चार बजे एक घंटा बात हुई हमारा पेशेंट के साथ बात होने के बाद ये लोगों शाम को साढ़े पाँच बजे बता रहे कि बोले आपकी डेड बॉडी आके ले जाओ बोले आपके पेशेंट की क्या बस और ये लोगों ने वो पेशेंट को डेड बॉडी को हिंदू की जगह और मुसलमान को मुसलमान की जगह दे दी वो लोगों ने हिंदू को और इंदू ने उसका अंतिम संस्कार कर डाला हमें यह बात की बिल्कुल जांच मिली नहीं है और हमें बॉडी के लिए धक्के खिला रहे हैं कि अभी ले जाओ सुबह ले जाओ शाम को ले जाओ करके ये लोगों ने कल शाम से हमको बॉडी दिया नहीं है हमारे बॉडी चाहिए हमारे पेशेंट की तो पेशेंट का पेशेंट का नाम है सबाना बानू मोहम्मद सालिम अंसारी મુસ્લિમ મહિલાનું નામ સબાનાબેન અને હિન્દુ મહિલાનું નામ સુશીલાબેન હોય જેને લઈ મળતા નામે લઈ મુસ્લિમ મહિલાની બોડી હિન્દુ પરિવારને આપી દેવા પણ જણાવ્યું હતું હાલ તો મુસ્લિમ મહિલાના પરિવારજનો દ્વારા ન્યાયની માંગ કરવામાં આવી છે કે આવું શાહ માટે થયું અઝર કો સાથે પ્રકાશવાડાજી ટંઠન્યો